बाइक थे, तो हम लोग 3 बंदे थे। अभी फ़िलहाल मैं और उज़ैर एक बाइक पे, फात को हमने अकेला को दिया हुआ। मैंने कहा भैया आप अकेले ही बनाओ, आप अकेले ही चलाओ, इंजॉय करो। अभी गाइस बहुत ही अच्छी जगह थी, बहुत ही अच्छी जगह, यकीन करें। अभी हम वहाँ से वापस आ गए क्योंकि बारिश का मूड था, इसलिए हमने कहा यार बारिश लग जाएगी, फ़ायदा नहीं है, गीले हो जाएंगे। बहुत दूर से आए हैं, यकीन करें बहुत दूर से आए हैं। हमारा लगा है मुजफ्फराबाद से ऊपर 2 घंटे का टाइम लगा है। अब यहाँ से आगे हमें मुजफ्फराबाद से आगे जाने में 2 घंटे लगेंगे। ये देखें पीछे फादी भी है।